quality. Yeah. Next. Then penalties for non-filing of return of income. FDR की instructions हैं 500, courts के decisions हैं कि penalties जो हैं वो willful default हो. You know that there is a willful default, there is a willful default in the penalties that we impose. And FDR in past has issued a number of instructions that penalty should not be imposed as a mechanism to collect the debt. It should be used as a deterrence so people should comply with the law. The penalties which are available under section 182 presently, they are actually look like, you know, collection of a tax instead of, you know, deterrence. So my humble request would be this house that the proposal should be made that these should be rationalized on the basis of that. Then tax incentive for the handicapped taxpayer. Clause 1A of the part 3 of the second schedule provides a rebate of about 50% to the senior citizen who are having age of 60 years. Now if you look at the figures of our country and the other countries also, then the ratio of the handicapped people is increasing day by day. So that is very alarming. And NADRA has now started, the making registration of the handicapped people for very reason also. So my humble submission is that this, 50% credit should also be given to the handicapped people. They are the people who actually are courageous people to do that. Then, ladies and gentlemen, I'm trying to wind up in next 10 minutes, inshallah. As I believe that Pakistan budget should not be the annual application, is the far log ye expect kar rahe hain ki ji wo jo election budget hoga to ye budget to budget formality hogi, it will be it can be another mini budget. But should partake more of a nature of a presentation of annual accounts of a partnership between the government and the people. It is important that each and every citizen of Pakistan must pay his due taxes as his moral, social and national duty, and the government should also prove itself to be fair, considerate and reasonable. Ladies and gentlemen, that only few countries on earth are lucky enough to have much natural and human resource Pakistan has. Let me get you through for this. There are 929 billion tons coal reserves available in one of the world, whose 40% is used to produce the electricity, and as per estimate, third biggest coal reserve of 180 billion tons exists in Pakistan, which is equivalent to 400 billion barrels of oil. As per research, $50 per barrel price gives the value of our coal reserve as $30 trillion, which goes to 187 times high as compared to the current GDP of Pakistan. Let me take you another asset of country. We are having the world's first largest salt mine. This reserve could not be consumed in 600 years, even at the rate of 5 lakh tons production every day. We are having the largest acreage for the agriculture produce. Presently, 28% of Pakistan's total land area is under cultivation. And और सबसे और भी बात जो दुख वाली हो रही है, इस 28% जो इस्तेमाल हो रहा है, उसमें भी जो हमारी production है, it is not as good as compared to the other countries of the world. You know, like if others are producing on that land, the same fertile lands, having same quality, if the 100 tons, then we are producing 25 tons because of many reasons. Our khad ki quality achhi nahi hai, aur usko fumigation hamara uska medicine sahi nahi hai. We are the world's fourth largest cotton and sugar cane producers, world's ninth largest wheat producers, and world's largest rice, eighth largest rice producers, and fifth largest onion producers. We are having the world's fifth largest copper and gold reserves.
मार्बल एमरल्ड पिन मुश्ताक भाई आप बताएंगे क्या और फुट इज नॉट देयर एंड व्हेनेवर आई कॉल मुश्ताक आई फाइंड आज यहां बम ब्लास्ट हो गया सो सो देन वी आर द फिफ्थ लार्जेस्ट मिल्क प्रोड्यूसर यू विल बी अमेज्ड दैट आवर प्रोडक्शंस 50% productions we lose just because of the supply and chain management. We don't have a supply and chain management. The company like Nestle could not face the milk. If they face in the morning, they cannot face in the evening. So it's just amazing. Then we have the important natural resource of the alternative energy, which is wind. Last summer I was in Netherlands for about 18 days and you will not believe that jitne bhi areas mein unki jo hai wo pan bijli se unka jo pani hai wo sara pan bijli se hai electricity consume hoti hai but jo pani ka ek jo laate hai wo it is all from the pan and luckily aap hamare jo areas hain Karachi areas of Katta Jiwani Balochistan जहाँ पर जो विंड की जरूरत है उतनी विंड वहाँ पर हमारे पास अवेलेबल है उन जिनको चलाने के लिए सो दिस इज पाकिस्तान एंड देन अनदर नेचुरल रिजोर्स आप हमारे यू टेक द थर एंड गो टू एनी प्लेस ऑफ द वर्ल्ड यू फाइंड दैट द सोलर एनर्जी इज मच मोर यू नो आई वेंट टू ऑस्ट्रेलिया वन ऑफ द वाइस प्रेसिडेंट एंड वी वर देयर इन ऑस्ट्रेलिया मेलबर्न And the house which we were staying, he told us that we have a water tank about there. और ये water tank इसमें बनाए हैं इसलिए क्या कि जब बारिश होती है उसमें पानी डाल आ जाता है और वो पानी जो है वो हमारे खेतों में हमारे जो बाथरूम्स है उसमें इस्तेमाल होता है एंड एवरी हाउस विच इज बीन बिल्ड दे हैव टू बिल्ड दिस रिजर्वायर टैंकी ऑफ दैट साइज इन ऑर्डर टू सेव दैट वाटर सो It is Australia. I am talking of Melbourne. And then, according to one of the estimate, up to 60 to 65% of the total population of Pakistan comprises of young people, which is a great asset for any country. आप देखें, आप चले जाएं, आप सब जाते हैं माशाल्लाह. आप देखें, आपको सारे बुढ़े-बुढ़े मिलेंगे. You know, you will hardly find young people in the Europe. Why the Europe is going down, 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 down every day? So there are no young people to work. So we have such a great reservoir in our hand, but still we are not been able to, you know, pull up. Then, when if I were to look over the whole world to find out the country most richly endowed with all the wealth, manpower, intellectual, and beauty that nature can bestow in some parts, a very paradise on earth, I should still point out. Pakistan. We all agree that this country has made us what we are today, and we are duty bound to pay back our debt to the nation by contributing our due share in the economy of the country. Our founder of the nation, Qaid Azam Muhammad Ali Jinnah, has said, and I quote, that history bears out that only those nations have achieved greatness, dignity, and greatness which took collective decisions with intellect. And wisdom. Let us love each other, share knowledge, and together make Pakistan a prosperous, peaceful, and a better country for our children. Thank you very much. Let us take it. We'll accept the question. Any question from the audience? ये मेरा अपना जाती ख्याल है. मेरे पाकिस्तान टैक्स बार का ख्याल ना हो यहाँ पर करना. तो स्टेट ड्यूटी लो हमारे यहाँ होता था. हमारे गिफ्ट होता था हमारे इनहेरिटेंस लॉ था तो जिस चूंकि वेल्थ टैक्स पूरी दुनिया में आपको कहीं पर भी नजर नहीं आएगा तो यहाँ तो हम वो लॉ ले आए जिन पे स्टेट ड्यूटी लॉ है या इनहेरिटेंस लॉ है या गिफ्ट लॉ है यू नो और हमने वो एक रिगमरोल में बनाया हुआ है कि जी जनाब ये इमूवेबल प्रॉपर्टी पे प्रोविंसेस लगा सकता है उस पर फेडरेशन नहीं लगा सकता मैंने तो एक सेमिनार में ये भी कहा था कि आप प्रोविंसेस और फेडरेशन दोनों सेम पावर्स ले लें जिसको लगाना है लगाए एक बंदा लगाए बस खत्म बात हो एक लेकिन लगाए तो सही मतलब अमीरों से टैक्स तो लेना आप मैंने आपको भी एक मिसाल दी
एक आदमी कहता है कि जी मेरे पास 1 अरब रुपए की चीज है, मैं तो ये रिमिटेंस मंगवा लेता हूँ अल्लाह अल्लाह खैर से। अच्छा भाई आप उससे नहीं ले सकते ना, तो कम से कम वो जो अखराजात करता है उस पर तो टैक्स दे दो उसे। जी बशीर भाई आप तो खैर मुझसे ज्यादा तजुर्बा रखते हैं, लेकिन एक बात ये जरूर है कि आप सच बात कहते रहे चाहे उसकी एक्सेप्टेंस हो या ना हो। लेकिन मेरा अपना जाती तजुर्बा ये है कि 1 साल 2 साल 3 साल अगर आप परसिस्टेंटली किसी सच बात के पीछे लगे हुए होते हैं तो वो हो जाती है, नंबर वन। नंबर टू ये कि हम जरूर अपने क्लाइंट के अंदर ये जानते हैं कि वो कितना सच बोल रहा है कितना झूठ बोल रहा है। हमें कभी ना कभी किसी ना किसी लम्हे उसको ये सिर्फ बावर जरूर कराना चाहिए कि भाई देखो ये मुल्क भी इन्हीं चीजों से चलता है। जी बहुत प्रसिद्ध हमारे अमीर भाई का कि टैक्स एडमिनिस्ट्रेशन के मुतालिक हमें कुछ कहना चाहिए। टैक्स एडमिनिस्ट्रेशन के मुतालिक हमें सिर्फ इतना ही हमने कहा है कि इसकी इन्फोर्समेंट के मुतालिक मैंने कहा है कि इसको सिर्फ लॉ ना बनाए बल्कि इसको इन्फोर्समेंट करें। और इन्फोर्समेंट इसलिए होना जरूरी है कि जब तक लॉ, मैंने ये बात भी कही कि गवर्नमेंट को अपना विल दिखाना जरूरी है। जहां गवर्नमेंट अपना विल नहीं दिखाएगी वहां पर ये रेवेन्यूज वसूल नहीं किए जा सकते। पूरी दुनिया में ऐसा है। मैं जब लास्ट टाइम अभी कुछ महीनों पहले ऑडिट का, मैं आपको बड़ी इंटरेस्टिंग बात बताऊं, लास्ट टाइम ऑडिट का मैं अभी कुछ महीनों पहले टैक्स के पेपर पे जब मैं रिसर्च कर रहा था पेपर बनाने के लिए, तो मुझे अमेरिका में एक साइट नजर आई जहां पे लिखा था कि आप टैक्स ऑडिट को कैसे अवॉइड कर सकते। अच्छा आप उसमें जब देखा गया उस साइट पे जाके मैंने, तो उसमें मैं जो इंटरेस्टिंग किस्से थे उसमें एक किस्सा मैं आपके 2 मिनट सुनाना चाहता हूँ। उसमें ये था कि अगर आपका फर्ज करें $1,000 की पेएबल लाइबिलिटी बनती है और अगर आप 900 भर दें तो ये रिटर्न जो है आपका $100 की वजह से कलेक्शन में चला जाएगा, ये नॉर्मल सेक्शन में नहीं जाएगा। तो वहां पर वो $100 जो है वो तीन साल तक नहीं भरते हैं और वो कलेक्शन में पड़ा होता है और इसी तरह वो ऑडिट को अवॉइड करते हैं। तो देखिए गलत काम तो हर जगह हो रहे हैं, मतलब ऐसा नहीं कि पाकिस्तान में सिर्फ हम चीजों को लोग हाईलाइट कर देते हैं, बट गलत काम हर जगह हो रहे हैं। दिल्ली में वो बिजनेस में नहीं होता ये कि जहाँ वो 3 लाख से क्रॉस करता है उसका टैक्स बहुत हाई हो जाए, तो दैट मार्जिन इज देयर। थैंक यू वेरी मच। थैंक यू वेरी मच फॉर स्पॉट प्रोवोकिंग लेक्चर कमल रवि साहब। What is lacking in Pakistan? In world word, the lacking is the will of the government and the will of the people. Everything is in Pakistan. माहौल बहुत खुश्क हो गया है, इसको इस सब्जेक्ट ही बहुत खुश्क है। थोड़ा सा उसको लाइट करने के लिए जो बर्निंग इशू है दैट इज रिगार्डिंग पेमेंट ऑफ मिनिमम टैक्स दैट इज टर्नओवर टैक्स विच हैज बीन इंक्रीज टू 1%। रिसेंटली a writ petition has been admitted in the Lahore High Court Hall by Lordship Justice Nasir Ali Shah. और उसमें जो एडवोकेट थे ही इज वेरी गुड फ्रेंड ऑफ माइंड एंड माई प्रेडिसेसर आल्सो द जनरल सेक्रेटरी ऑफ पाकिस्तान टेक्स बार एसोसिएशन की ओर से। व्हाट वाज हिज आर्गुमेंट बिफोर द लर्नेड जज? उसने कहा कि आप ये देखें ये घी वालों ने, ये डिस्ट्रीब्यूटर्स ने, ये जो है फ्लोर मिल्स ने,
ये जानवरों ने क्या किया है कि आपका जो रेट है वो 0.2% कर लिया है, इसलिए मैं सी सेक्टर में हूँ, मुझे भी 0.2% दिया जाए। तो मेरा आर्गुमेंट इसमें जो है वो ये है कि जो साहब एफपीआर को जाकर अप्रोच कर लेते हैं और उसका रेट 0.2% होता है, और मैं आपको उनके वर्ड रिपीट करना जा रहा हूँ सेम वर्ड, वो लोग जो रिपीट जाके एफपीआर को अप्रोच करते हैं, मेरा अप्रोच का मतलब जो है वो अप्रोच है। भाई साहब ने इसको फिर पूछा कि आपका अप्रोच का मतलब क्या अप्रोच है, कहते कि आप ये समझ नहीं का अप्रोच का मतलब अप्रोच है। तो ये लाइटन तो इसमें जो है जैसे साहब ने आप दोस्तों के नॉलेज के लिए इसमें जो है वो रिट एडमिट हो गई है, और जैसे साहब ने ये फरमाया है कि मैं आपकी रिट इस पॉइंट पर एडमिट नहीं कर रहा कि आपको भी ये रिट करना चाहिए, मैं आपकी रिट इस पॉइंट पर एडमिट कर रहा हूँ कि आई एम इशूइंग द नोटिस टू द एफपीआर कि व्हाट आर द रीजंस फॉर वेयर द व्हाई द रेट हैज बीन रिड्यूस्ड इन दोस केसेस, आई वांट टू सी दैट। तो इसका मतलब ये हुआ कि जाय साहब इस बात पर मुतफिक है कि उन्होंने रिपोर्ट कॉल की है कि इनमें क्या रीजन थी जहाँ रेट जो है 0.2% जो है वो रिड्यूस हुआ है। तो देखें आप इसमें आगे क्या बनता है। तो हमारे जो नेक्स्ट स्पीकर हैं वो जो है क्योंकि आपका मुल्तान से तल्लक है, उसका मुल्तान से तल्लक है, हर बंदा मुल्तान वाले जानते हैं, जो दूसरे शहरों से आए हुए हैं उनके लिए तारुफ है कि ये फॉर्मर सीनियर वाइस प्रेसिडेंट पाकिस्तान टेक्स बार एसोसिएशन है, फॉर्मर प्रेसिडेंट जो है ये मुल्तान टेक्स बार एसोसिएशन है, और एफसीए भी है, रिनाउंड कंपनी है इनकी बहुत। जब से मैं प्रैक्टिस में आया हूँ उनको देख रहा हूँ, इनकी उम्र कितनी है आप सब लोग जानते हैं। तो यूनस गांधी साहब जो है इनसे मेरी दरख्वास्त है, इनके पास मैक्सिमम 30 मिनट्स हैं जिसमें ये बीडीपी पे बात करेंगे ब्रॉडलिंग ऑफ दैट। तो उन्होंने कही नहीं, और लेकिन ये लोगों को पता ही नहीं तो सर क्या बात कर रहे हैं। अगले दिन में फिर दोबारा तकरीर के लिए खड़े हुए तो लोगों ने फैसला किया कि अब कहेंगे नहीं पता ताकि वो बताएंगे ना, वो पता है तो फिर शायद तो बात करें। तो अगली बात जो है ना उन्होंने जो है फिर यही बात की गई, जो मैं बात करने वाला हूँ क्या आपको पता है, उन्होंने कहा यहाँ पता है, कह रहे हैं फजूल आपको बात करूँ। फिर तीसरे दिन में जो है ना उन्होंने फैसला किया आधे कहेंगे पता है आधे कहेंगे नहीं पता है। अब जो है ना बड़े थे कि अब ये शायद कोई बात ही नहीं कर सकेंगे। तो अब जो है उन्होंने जो है ना जब तकरीर शुरू की पूछा कि जो मैं बात करने वाला हूँ क्या आपको पता है, आधे बोले कि पता है आधे बोले कि नहीं पता है। तो उन्होंने कहा कि जिन आधों को पता है वो उन आधों को बता दे जिनको नहीं पता। अरे बहरहाल मैं कुछ चीजें ऐसी बताऊंगा जो शायद कोई शायद ही नहीं हो, वैसे पता तो सबके होगा। पहली तो बात यह है कि मेरी ड्यूटी थी यहाँ तमाम मेहमानों को रास्ता रखना उस तरह। तो उस सिलसिले में मैं एक चीज जो बताने जा रहा हूँ वो ये है कि कुछ शहरों के नाम नहीं लिए गए जिनमें जो है ना ये पिशावर से हमारे साथ आए हैं, नवाबशाह, दादू, हरिपुर, हरदाना, गुजरावाला, हफ्साबाद, गुजरात, बहावलपुर, हासनपुर, सादराबाद, मुल्तान, सादराबाद, शेखुपुरा, और इसके अलावा भी शायद एक दो कुछ शहर चंद शहर और होंगे जो मैं शायद भूल जाऊँ। सही बात का तो कुछ शहरों का तो नाम ले लिया था ना स्टेज से, मैं सिर्फ वो बता रहा हूँ जो कराची और बड़े शहर लाहौर इनको तो स्टेज वाले नहीं ना भूलते, तो मैं उनका बता रहा हूँ जो मेरे जैसे शहर के हैं जिनको कोई। अच्छा दूसरी चीज एक और की मैं बताना चाहता हूँ जो नहीं पता, वो ये कि आज के प्रोग्राम में कुछ लोगों ने जो हमारे मुल्तान के साथी उन्होंने पावन किया है उनमें शिवा बनस्पति वाले हैं, पाकर फर्टिलाइजर वाले हैं, फातिमा फर्टिलाइजर वाले हैं, गिफ्ट बिस्कुट वाले हैं, इनके सीएफओ साहब भी हमारे पास आए बैठे हैं, तो इनके भी जो है ना किसी ने इनको अपॉलॉजी किया, मैंने तो यही कर दूँ। मैंने तो स्काइप पर क्यों नहीं रखा कि जो चीजों का नहीं पता है सिर्फ वो बताओ, और लेकिन बाद में जब मेरी तकरीर खत्म हो जाएगी सब कहेंगे ये इन चीजों का हमें पता ही था, लेकिन आधा घंटा लोग गुजार। पहली तो बात यह है कि ब्रॉडलिंग की जो जरूरत है वो क्यों है, सिंपल सी बात है कि फंड इकट्ठे होंगे ज्यादा से ज्यादा सहूलतें मिलेंगी लोगों को, डेवलपमेंट के काम होंगे। मुझे याद आ रहे हैं कि ये सब ये ब्रॉडलिंग का मतलब तो उन लोगों से टैक्स लेना जिनसे लिया जा सकता है और उन लोगों के ऊपर खर्च करना जो टैक्स दे भी नहीं सके। इनमें सिंपल सी बात यह मैं आपको बताता हूँ कि आपको शायद याद हो पुराने जमाने में या अब भी कई लोग जो है ना
उनके पास अपने गुसलखाने नहीं होते, वो मस्जिद के गुसलखानों में जाके नहाते हैं। इसी तरह गवर्नमेंट के पास जितने फंड आएंगे वो जो है वो आवाम के लिए खर्च करेगी और उन लोगों को सुविधा मिलेगी जिनके पास आगे फैसिलिटीज नहीं है या जो अफोर्ड नहीं कर सकते। दूसरा आपको शायद याद हो, अक्सर सुना होगा कि फलां बंदा जो है ना वो बड़ा गरीब था जी, वो तो जी है स्ट्रीट लाइट में जाके पढ़ता रहा है। अब गवर्नमेंट के पास फंड होंगे तो स्ट्रीट लाइट या इस तरह की सुविधा देगी। दूसरा यह है कि इस बात जो है ये आपको पता है कि बजट वाला है, ये इलेक्शन वाला साल है और पीपल्स पार्टी की गवर्नमेंट जो है या उसके इतिहादी जो है ना जो कोई चार साल आपके साथ करते रहे हैं, अब जो है ना ये थोड़ा सा जो है ना जैसे कोई बंदा मर रहा हो उसके मुंह को मक्खन लगा के दे, कहा जाए कि ये जो है ना जी बाबा जी जो है ना ये अभी थोड़ी देर पहले मक्खन खाते हुए फौत हुए, तो जैसा भी उम्र उसको खाना पीना दिया हो। तो अब जो पोजीशन है वो ये है कि इलेक्शन वाला साल है, अब गवर्नमेंट ने जो डिसाइड किया है कि ये इसमें ना तो नए टैक्स लगाने हैं ना टैक्स रेट बढ़ाने हैं। जब टैक्स रेट बढ़ाएंगे नहीं, टैक्स नए लगाएंगे नहीं, तो रेवेन्यू फर्दर कहां से आएगा? तो फर्दर रेवेन्यू जो है ना वो ब्रॉडलिंग ऑफ टैक्स बेस है, जिसके ऊपर अगर से गवर्नमेंट काफी अच्छे से प्लानिंग तो कर रही है, कभी ये कहती है कि हर साल अगले साल 20% टैक्स पेयर की तादाद बढ़ाएंगे, उससे अगले साल फिर 20%। मैं कहता हूँ कि आप सब लोग जानते हैं, मार्केट को जानते हैं, लोगों को जानते हैं, आगे जाके मैं ज्यादा फिक्र बताऊंगा, वहां से आपको अंदाजा लगाएंगे कि क्या 20% क्या ये 2000% भी टैक्स पेयर नए पैदा हो सकते हैं लेकिन अगर मेहनत की जाए। अच्छा, तीसरा ये है कि डॉक्यूमेंटेशन ऑफ इकोनॉमी, ये डॉक्यूमेंटेशन ऑफ इकोनॉमी जो है ये एक तरफ तो यानी कि ब्रॉडनिंग की बेसिक रिक्वायरमेंट है कि डॉक्यूमेंटेशन ऑफ इकोनॉमी हो, जबकि दूसरी तरफ जो है गवर्नमेंट ने खुद ही कर रखा है कि तमाम मैन्युफैक्चरर जो है एंड सर्विस प्रोवाइडर अदर देन कंपनीज वो पीडीआर में है और पीडीआर वालों के लिए जरूरी नहीं है कि रिकॉर्ड रखे रिटर्न में जो है ना 15-4 इन्फॉर्मेशन दें बाकी कुछ बिना दें। और इसके अलावा ऑल कॉन्ट्रैक्टर्स, ऑल कमर्शियल इम्पोर्टर्स, ऑल एक्सपोर्टर्स और पार्टनर डीलर्स, ये कितना बड़ा सेक्टर है जिसको ये जो है खुद ही डॉक्यूमेंटेशन से निकाल रहे हैं। और जब ये डॉक्यूमेंटेशन से इतना बड़े सेक्टर को निकाल लेंगे, ये जो है चेंज होती है ये डेटा की चेंज वो आगे कंटिन्यू नहीं हो सकती, कहीं ना कहीं आगे ब्लॉक हो जाएगी, आगे चलेगी नहीं। क्रॉस वेरिफिकेशन जैसे थर्ड पार्टी डेटा कहते हैं और एफबीआर ने उसी के बेस पे आपके केस ऑडिटर सिलेक्ट कर रहे हैं या ऑडिट करना है या उसी बेस पे आपकी जब असेस करनी है, तो वो ये जो है ना वो जब इन्फॉर्मेशन नहीं होगी चेन टूट जाएगी तो आप किसी को कॉन्फिडेंस के साथ पकड़ नहीं। और इसके साथ ही ये है कि इक्वल टैक्सेशन ऑफ ऑल सेक्टर ऑफ द इकोनॉमी, ये ब्रॉडनिंग की ये भी यह है कि ये बेशुमार लोग जो टैक्स नेट में नहीं है उनको जो है टैक्स नेट में लाया जाए, उनसे टैक्स वो लिया जाए जो उनसे लिया जाना चाहिए। इसी तरह ये है कि इसका सारे का जो है ना ब्रॉडनिंग का जो नेट रिजल्ट है वो यही है कि रिलीफ टू द एग्जिस्टिंग टैक्स पे। इस वक्त जो एफबीआर की पॉलिसी है या अब तक जो चलती आ रही है वो यही है कि जो डिस्ट्रिक्ट टैक्स पेयर है जो इनके नेट में आए हुए हैं उन्हीं से ही जो है ना निचोड़ते जाओ निचोड़ते जाओ निचोड़ते जाओ, जब भी टैक्स लगाना है उन्हीं को ऊपर टैक्स बढ़ाना है उन्हीं को ऊपर, और अगर कोई भी एक्टिविटी करनी है कोई उनको तंग करना है या कुछ भी यानी जो अपने रिक्वायरमेंट पूरी करनी है उन्हीं मौजूदा टैक्स बढ़ा दो। तो जितना टैक्स ब्रॉडन होगा वो जो है वो उतना ही जो है कि जो है ना रेवेन्यू जनरेशन ज्यादा होगी और जितनी रेवेन्यू जनरेशन ज्यादा होगी उतना ही जो है ये एग्जिस्टिंग टैक्स पेयर को रिलीफ मिलेगा। ये समझ लें कि ये जितना ये ब्रॉडनिंग का काम होगा या एग्जिस्टिंग टैक्स पेयर को ही चाहिए कि गवर्नमेंट को खुद डेटा बना बना के दे रहे कि ये और लोग हैं जहां से ये जो है आप टैक्सेशन ले सकते हैं तो उनसे टैक्स लिया जाए ताकि हम पे जो है रिलीफ। अच्छा, अब नेक्स्ट है कंप्लायंस लेवल, इसका जो है विद रेफरेंस टू पॉपुलेशन, पाकिस्तान में जो है पॉपुलेशन का 1.5% जो है 1.5% जो है वो लोग जो है टैक्स दे रहे हैं जो कि दुनिया में सबसे कम है। और आगे जाकर मैं बताऊंगा कि पाकिस्तान में ही जो है ना लोग अगर सही मायनों में टैक्स पेयर की तादाद गिनी जाए तो दुनिया में सबसे ज्यादा टैक्स पेयर पाकिस्तान में है। ऊपर से आगे बताते बताता हूँ, इंडिया में 2.7, अर्जेंटीना में 14.5, फ्रांस में 58%, और मुल्कों में इससे ज्यादा भी है।
नंबर ऑफ रिटर्न फाइल कंपनी ने 16,783 जबकि टोटल कंपनियां 55,000 के करीब है। एओपी इनके एक्चुअल राज का तो पता ही नहीं, लेकिन 25,647 है। नॉन सैलरी इंडिविजुअल, ये जरा गौर करो, नॉन सैलरी इंडिविजुअल ये वो लोग हैं जो कि ना कंपनी है ना एओपी है, इंडिविजुअल काम कर रहे हैं और मोस्टली बिजनेसमैन है, वो जो है ना 264,825 है। सैलरी इंडिविजुअल 111,654, क्योंकि सैलरी पर्सन को अगर प्योर सैलरी है तो उनको निकाल दिया गया इस रैंक में से, तो रिटर्न फाइलिंग में से ज्यादा 111,000 रह गए। और इसके साथ ही जो है स्टेटमेंट इन लियो ऑफ रिटर्न जो कि एम्प्लॉयर फाइल करता है जिनमें और कुछ सोर्स ऑफ इनकम नहीं है, वो 7,53,000 रह जा रही है। सबसे ज्यादा जो तादाद है वो उनकी है जहां जो है कोई यानी कि रिटर्न जाती ही नहीं, बल्कि सर्टिफिकेट एम्प्लॉयर जो फाइल कर देता है। कंप्लायंस लेवल पर नेक्स्ट जो है, अब मैं बताता हूं आपको ये जो हमारे लॉ मेकर्स हैं उनका लेवल क्या है कंप्लायंस का। उनका ये जो है ये बलोचिस्तान असेंबली के जो लोग हैं वो नॉन पेयर टैक्स पेयर नहीं बता रहा हूँ, नॉन टैक्स पेयर हैं वो 78% है। खैबर पख्तूनख्वा के मुस्ताफ से भाई बैठे हैं, ये तो बेहतर जानते हैं, वहां 77% है। तो ये मेरे दोस्त हैं अफजल हाशमी साहब कोयटा में, वो बताया करते थे कि फलां किसी शहर में बलोचिस्तान के शहर में जो है वो टैक्स का दफ्तर खुला, तो उन्होंने जो है ना उसको जो है वो सामान वगैरह सारा वो फर्नीचर वगैरह किसी ने वो ट्रालियों पे लादा ला के जो है ना कोयटा पहुंचा दिया, क्योंकि यहाँ दफ्तर नहीं खुल सकता। ये वहां का कल्चर है। और इसी तरह ही यानी कि ये जो मेंबर ऑफ पार्लियामेंट है ये समझे एक इंडिकेटर है कि उस इलाके में क्या कल्चर है टैक्सेशन का या टैक्स कल्चर का क्या रिश्व है। खैबर पख्तूनख्वा में 77% नॉन फाइलर, सिंध असेंबली में 74%, पंजाब असेंबली में 57%, नेशनल असेंबली में 53% और सेनेट में 48%। और आपको ये पॉसिबल नहीं हो सकता कि इतने बाकी की परसेंट सारी जो है ना एग्जाम लिखने वाली होगी। ये इस वक्त जो है ना ऑन रिकॉर्ड अगर नंबर ऑफ टैक्स पेयर देखा जाए तो वो फैक्चुअल कंडीशन जो है वो ये है कि ऑन रिकॉर्ड 2% जो है ना वो रजिस्टर्ड टैक्स पेयर है, यानी टोटल आबादी का विद रेफरेंस टू पॉपुलेशन ये 2% जो है रजिस्टर्ड टैक्स पेयर है। और जबकि मेरी जो वर्किंग है वो ये है कि बल्कि फैक्चुअल पोजिशन है वो ये है कि यानी अगर 2% देखा जाए तो लोएस्ट इन द वर्ल्ड, और अगर दूसरा देखा जाए कि हर चीज के ऊपर टैक्स है। इनडायरेक्ट टैक्सेशन का मतलब ही यही है कि हर चीज के ऊपर टैक्स है, आप टूथपेस्ट लेने जाए, ब्रश लेने जाए, पॉलिश लेने जाए, साबुन लेने जाए, घी लेने जाए, हर चीज के ऊपर टैक्स है। और गरीब आदमी भी वो दे रहा है उसी तरह दे रहा है जिस तरह अमीर आदमी दे रहा है, क्योंकि गरीब आदमी को तो रह कर नहीं मिल रही थी, जो जिस रेट पर अमीर आदमी को मिल रही है गरीब आदमी भी उसी रेट पर खरीद रहा है। तो लिहाजा जो है ना इस तरीके से जो है गरीब आदमी भी उसी रेशो से टैक्स दे रहा है जिस रेशो से अमीर आदमी दे रहा है। और अगर उस हिसाब से देखा जाए आप मुझे कोई बता दें कि फला बंदा ऐसा है पूरे पाकिस्तान में जो कि इनडायरेक्ट तरीके से टैक्स नहीं दे रहा, तो इस हिसाब से तो मेरे हिसाब से तो 100% लोग जो है वो टैक्स पेयर है। अच्छा अच्छा टोटल आइडेंटिफाइएबल बैंक अकाउंट जो है 20 मिलियन है। आप जो पहले मैं आपको टैक्स पेयर की तादाद बताइए कितनी है, 20 मिलियन बैंक अकाउंट है। और कमर्शियल प्रोडक्शन ऑफ इलेक्ट्रिसिटी 6 मिलियन है, 60 लाख। जब नंबर ऑफ टैक्स पेयर की बात आती है उसमें जिसमें से वो स्टेटमेंट लियो सैलरी जिसमें उसको मैं टेक्निकल जो बैंक उसको रिटर्न कहते हैं वो भी डाला जाए तो 12, 13, 14, 15 लाख इसी फिगर पर कई सालों से फिर। नेक्स्ट है ब्लैक इकोनॉमी। अब ब्रॉडनिंग ऑफ टैक्स बेस जो है ना तो उसका सबसे बड़ा जो है मकसद जो है ना वो ब्लैक इकोनॉमी जो है ना उसको खत्म किया जाए। और ब्लैक इकोनॉमी जो है ना जिस वजह से पैदा हो रही है वो सबसे पहली वजह जो है वो हाई टैक्स रेट है। जितना टैक्स रेट ज्यादा होगा उतना ही ब्लैक इकोनॉमी ज्यादा होगी। आपको शायद जो सीनियर बंदे बैठे हैं उनको याद होगा कि पुराने जमाने में फिल्में जो बनाई करती थी उसमें मोस्टली स्मगलिंग पे होती थी। आज के बच्चों को पता ही नहीं है स्मगलिंग होती क्या है। उसकी सिर्फ वजह यही है कि उस वक्त टैक्स के रेट जो है कस्टम ड्यूटी वगैरह बहुत ज्यादा होते थे, अब उतने ही कम हो गए, किसी को पता ही नहीं है स्मगलिंग होती क्या है।
दूसरा है मनी वाइटनिंग स्कीम है, ये भी एक ब्लैक इकोनॉमी बनाने में वर्क करने में सबसे बड़ा जो फैक्टर है वो मनी वाइटनिंग स्कीम है। अब मेरे दोस्त है मलिक रमजान साहब ने यहाँ बैठे हैं, तो एक बात जो है गवर्नमेंट ने वाइटनिंग स्कीम दी, यदि 7.5% देंगे या कुछ 5% देंगे आप वाइट कर लें, ये मेरे पास आए कहने लगे जी इतने पैसे बनते हैं क्या करें, ये भी उसको बोलते इतने लाख रुपया बन रहा है तो क्या करें। मैंने कहा जी बात यह है कि ये जो गवर्नमेंट स्कीमें आती हैं ये जो घर जाता है वो जमा करा देता है, जो नहीं करता वो जमा नहीं कराता, साढ़े लोगों ने तय जमा करा देता है। कह रहा है कि पकड़े गए तो फिर मैंने कहा अगर पकड़े गए तो जितना आपने टैक्स जमा कराना है उसका शायद 14 साल का खर्चा आया आपका मुझे काम आता है। और मुझे उम्मीद है कि मलिक रमजान साहब ने उसी को ऊपर अमल भी किया होगा, क्योंकि एक बार इनके साथ कंप्लेंट आई थी, ये ऑफ दी रिकॉर्ड बात कर रहा हूँ, तो उसमें लिखा गया था कि मलिक साहब मुल्क तो मकान के बादशाह है। अच्छा चलो अच्छा मैं माजर चाहता हूँ मौलाना साहब, मैं आपसे माजर चाहता हूँ इसी हवाले से सबसे माजर चाहता हूँ, क्योंकि आपका पहले आप शुजाबाद के नमाज है और शुजाबाद के हाँ जब माजर हो जाए हजर फिर दोबारा नहीं बोला। अच्छा तीसरा जो है कॉम्प्लिकेटेड टैक्स लॉस, सबसे बड़ी रुकावट जो है वो कॉम्प्लिकेटेड टैक्स लॉस है, जितने कॉम्प्लिकेटेड टैक्स लॉस होंगे उतना ही प्रॉब्लम ज्यादा होते हैं और उतना ही लोगों को समझ नहीं आती और उसी तरीके उतना ही ज्यादा लोगों को जो है वो हरास किया जाता है। और इसी तरह डिपार्टमेंट की जो हरासमेंट है, अगर से अब सेल्फ असेसमेंट स्कीम आ गई है उसमें जो आप क्लियर कहते हो वो जाता है, लेकिन डिपार्टमेंट का ये जो एटीट्यूड है अभी तक जो पुराना चलता रहा कि लोगों के जहन से नहीं निकला, ये लिहाजा डिपार्टमेंट को जो है ये वो एटीट्यूड जो पुराना उनका चलता है उसको खत्म करने के लिए थोड़ा सा इसको भी क्लियर करनी पड़ेगी। ये म्यूचुअल कॉन्फिडेंस भी नहीं है आपस में, टैक्स पेयर अगर सही डिक्लेयर कर भी रहे तो वो महकमा मानता नहीं और मजबूर अंडर डिक्लेरेशन करनी पड़ती है। Bringing elites to group of society into tax matter providing incentive to the honest taxpayer. ये इंसेंटिव में आपको याद होगा कि अंग्रेज के दौर में जो बंदा एलिट्री पार्टीशन जो टैक्स देता था चाहे थोड़ा सा देता था उसको एक इज्जत का मुकाम मिलता था, कहीं किसी दफ्तर में जाता था किसी अदालत में जाता था थाना पेचा नहीं जाता था उसकी रिस्पेक्ट होती थी। अब जितना यानी कि ज्यादा टैक्स देने वाला बंदा है उतना ही उसको जलील किया जा रहा है। दूसरा एक नेक्स्ट है कि लो रेट मोर टैक्स, ये कादर राम साहब बता चुके हैं जितना आप टैक्स कम रेट रखेंगे उतना ही जो है ना कलेक्शन ज्यादा होगा। टैक्स कलेक्शन इंक्रीज ड्यू टू प्राइस इंक्रीज, एक नया एलिमेंट आजकल और आ चुका है कि ये प्राइस इंक्रीज से भी जो है ना टैक्स की कलेक्शन बढ़ जाती है। उसकी मैं आपको ये मिसाल देता हूँ जिनिंग सेक्टर की, आपको शायद याद हो कि पिछले साल जो है कॉटन के रेट जो है ना 12,000 से 16,000 रुपए मंथ पे चले गए, जबकि नॉर्मल रेट उनके 4,000